आज हम मंगाए हैं अपने दुकान के लिए भारत पे स्पीकर। देखते इसमें क्या क्या सामान मिलता है आज। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये रहा बॉक्स भारत पे स्पीकर का। देखते इसमें क्या क्या सामान रहता है। ये रहा बिल, ये रहा आपका बिल। ये है स्पीकर, भारत पे स्पीकर। स्टैंड भी लगा हुआ है। एक सिम भी यहाँ पे लगता है। ये सिम भी साथ में आया हुआ है। और ये रहा सिम का 5G प्लस सिम लगता है इसमें। एयरटेल का 5G प्लस सिम है। ये रहा अडेप्टर, स्पीकर का अडेप्टर। ये रहा स्पीकर का अडेप्टर, अच्छा है, अच्छा क्वालिटी का अडेप्टर है। और ये रहा डाटा केबल, भारत पे का अच्छा लंबा है और अच्छा है, बढ़िया डाटा केबल है। ये रहा 5G सिम का ये। और ये है भारत पे QR का QR कोड। भारत पे QR का कोड है ये। और ये इसमें है, इसमें कैसे सेटिंग किया जाता है। ये है उसका दस्तावेज, कागज पत्तर। ये है QR कोड, इसको यहाँ पे सेटिंग किया जाता है। यहाँ पे ऐसे करके सेटिंग किया जाता है इसको। यहाँ पे ऐसे सेटिंग किया जाता है। भारत पे स्पीकर बढ़िया क्वालिटी का है, भारत पे स्पीकर। यहाँ पे है चार्जर, यहाँ पे लाइट है, चार्जिंग लाइट। यहाँ पे सब कुछ दिया हुआ है। यहाँ पे ऑन ऑफ का सिस्टम है। ऑन है, ऑफ है, प्लस है, माइनस है, रीस्टार्ट है। इसको हम ऑन करके देखते हैं। ये ऑन हो गया है, ऑन हो गया है। ये भारत पे स्पीकर ऑन हो गया। ये प्लस का है। कुछ आवाज़ सा सुनने को मिलेगा इसमें। एप्लीकेशन डाउनलोड फेल्ड। इसको सेटिंग करना पड़ता है फ़ोन से। भारत पे QR कोड को भारत पे ऐप से इसको सेटिंग करना पड़ता है। ये अच्छा है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को देखने के लिए थैंक्स, धन्यवाद। एप्लीकेशन